गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, दिस इज तनवी फ्रॉम एवरेस्ट क्लासेस। आज 29 मई 2018 के इंद्रटोल के साथ हाजिर हूँ। ये पूरे लेक्चर को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रेडी किया गया है ताकि आप जो भी इंग्लिश के कॉम्प्रिहेंशन इंग्लिश में प्रिपरेशन करते हैं उनको एक छोटा सा हेल्प हो सके। इससे बहुत सारे जैसे सिनोम्स एंटोनोम्स हम लोग प्रिपेयर करते हैं तो आपको बेनिफिट मिल सके। द हिंदू न्यूज़पेपर, जो इंग्लिश का न्यूज़पेपर है, उसके ही एंडिटोरियल बहुत सारे एग्जामिनेशन में ऐसे देखे जाते हैं कि आते हैं। तो बेसिकली हम लोग वो न्यूज़पेपर को फॉलो करते हैं ताकि आपका प्रिपरेशन और आपको एक प्रैक्टिस हो पाए ताकि आप एग्जामिनेशन में जब बैठें तो आप एक पढ़ा हुआ एडिटोरियल या फिर आपको समझने में थोड़ा टाइम न लगे, ऐसा हम लोग जो है सोचकर इस चीज़ को रेडी किया गया है। ये एक बेस्ट आप बोल सकते हैं कि न्यूज़पेपर है प्रिपरेशन के लिए। ये पूरे सेक्शन को हम लोगों ने चार पार्ट में डिवाइड किया है वो है, पहला है आपका वोकैब, जो हिंदी ट्यूटोरियल से ही ये जाते हैं, इंग्लिश कंप्रिहेंशन विद 5 मल्टीपल टाइप क्वेश्चंस, इट इज़ ऑल्सो टेकन फ्रॉम द हिंदी ट्यूटोरियल, 5 idioms and phrases, and the last one is writing section where we give the essay topic. Coming to the first section, that is our Hindutva vocab section, and the first word today we have is violent, means hinsa karne wala. Ye ek adjective hai, and the meaning is using or involving physical force intended to hurt, damage or kill someone or something. Synonyms are brutal, crazy, cruel, and the antonyms are calm, controlled, gentle. And the example is a violent confrontation with right police. Second one is funeral, means anteshti. Ye ek verb hai, and the meaning is a ceremony or service held shortly after a person's death, usually including the person's burial or cremation. And the synonyms are burial, cremation, and embalmment. And the antonyms are baptism and christening. And the example is in the afternoon he would attended a funeral. Third one is dramatically, means natkiye roop se, ek adjective hai, and the meaning is in a way that relates to drama or the performance of drama. And the synonyms are adequately, completely, definitely, and the antonyms are doubtfully and dubiously. And the example is they displayed their talents both musically and dramatically. Fourth one is extended. Extended means vistrit. Adjective and the meaning is made larger, and the synonyms are continued, drawn out, lengthy, and the antonyms are abbreviate, abridged, compressed. And the example is an extended kitchen and new balcony. Fifth one is nurse, means dhakel diya gaya, verb, and the meaning is prod gently with one's elbow in order to attract attention. Synonyms are dig, zap, zog, poke, and the antonyms are discourage, dissuade, pull. And the example is people were nursed each other and pointing at me. Sixth one is amnesty, means aam maafi, ek noun, and the meaning is an official pardon for people who have been convicted of political offenses. Synonyms are forgiveness, immunity, reprieve. And the example is an amnestic for political prisoner. Seventh one is unending, means asheem, verb, and the meaning is having or seeming to have no end, किसी की समाप्त होने की कोई सीमा ना हो. And the synonyms are ceaseless, constant, continual, and the antonyms are ceasing, changeable, completed. And the example is the charity rescued children from unending poverty. Eighth one is ceasefire, means संघर्ष विराम, एक noun है, and the meaning is a temporary suspension of fighting. And the synonyms are ceasefire, truce, suspension, and the antonyms are dispute, fight, war. And the example is the latest ceasefire seems to be holding. Ninth one is vested, means nihit, ye ek verb, and the meaning is confer or bestow it, power, authority, property, etc. on someone. Synonyms are bestow, confer, empower, and the antonyms are refuse, take, disclose. And the example is executive power is vested in the president. Tenth one, last one is anxiety, means chinta, ek verb hai, and the meaning is a feeling of worry, nervousness or unease about something that with an uncertain outcome. And the synonyms are angst, apprehension, concern, and the antonyms are advantage, belief, blessing. And the example is he felt a surge of anxiety. कमिंग टू द हिंदी ट्यूटोरियल एनालिसिस, आज देखेंगे कि इस सेक्टर में आप पॉलिटिकल भी बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं देश हित के
से रिलेटेड आज का एडिटोरियल है, या फिर आप जम्मू कश्मीर को भी एक देख सकते हैं। जम्मू कश्मीर को बेसिकली यहाँ पे लिया गया है, जिस तरह से वहाँ पे अभी माहौल चल रहे जम्मू कश्मीर के, आप देखेंगे कि कुछ दिन पहले तकरीबन 2 साल से जो है वहाँ का कंडीशन बहुत ही ख़राब होता चला गया है। सीज़ फायर उल्लंघन, वहाँ पर जो है स्टोन पेल्टिंग, बहुत सारे लोगों का जो है हथियार उठाना, वहाँ के लोगों का ऑफेंस करना, ये सारी चीज़ें वहाँ पे देखी जा रही हैं। तो इस पे होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने स्टेटमेंट दिया है कि हमें हुरियत और पाकिस्तान जो है सील्स वगैरह जो है उनसे बातें करनी होंगी, वहाँ की जो स्थिति है उसको थोड़े से सुधारने होंगे। उसके लिए जो आर्मी चीफ विपिन जनरल जो हैं बिपिन रावत, उन्होंने सजेस्ट किया है सीज ऑप्स का। ऐसे बहुत सारे ऑपरेशन ऑल आउट लास्ट ईयर चला था, जिसमें आप देखेंगे कि एक हिजबुल मुजाहिदीन के जो कमांडर बुरहान वानी का जो 2016 में उसके मरने के बाद जो है वहाँ का कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, और वैली में वायलेंस जो है वो इंक्रीज़ करते चले गए थे। मोर देन 230 यंग मेन जो है उन्होंने गन उठाया था उस टाइम में, उनके फ्यूनरल्स में उतने सारे लोग जो हैं वो आए थे और उठाए थे, और तब से वहाँ पे जो है एक चिंता का माहौल और आप बोल सकते हैं एक तनाव माहौल जो है बनता जा रहा है, जो कि वहाँ के आम लोगों के लिए अच्छा नहीं है, वो उससे कम नहीं आ पाए। तो वहाँ वहाँ के चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती ने भी ये बताया है कि पॉलिटिकल इश्यूज भी अगर वहाँ पे कोई हैं तो उसको सॉल्व किए जाए, प्लस सेंट्रल गवर्नमेंट और जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट और जो स्टेट गवर्नमेंट है वहाँ के, दोनों मिलकर इसके जो है इसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी उनको, और इस चीज़ से बाहर निकलना पाएगा। भले ही चाहे कुछ भी हो वहाँ का सिचुएशन, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर जो है अगर जो भुगतना पड़ता है लोगों को वो है आपके वहाँ के आम नागरिक, चाहे वो सीज फायर की बात हो, पाकिस्तान की तरफ से गोलाबारी हो। आए दिन में आप देखेंगे कि इतने सबसे ज़्यादा अगर हत्याएं हुई हैं इस गोलीबारी से, सीज फायर का उल्लंघन किया गया है, तो वो आपके जनवरी महीने में किया गया था। मैं एक एडिटोरियल भी इसके रिलेटेड जो है इससे पहले भी मैंने डिस्कस किया है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, विंडो अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि वहाँ पर शांति और अमन फैले, और इसके लिए दोनों लोगों को यानी कि गवर्नमेंट को मिल करके और वहाँ की आम जनता को मिल करके स्टेप उठाने होंगे, और वहाँ पे जो है अमन शांति का जो है उस चीज़ को जो प्रॉब्लम्स हुआ है उसको खत्म करने होंगे। ये थे एडिटोरियल एनालिसिस। अब चलते हैं एडिटोरियल इंग्लिश कंप्रिहेंशन क्वेश्चन की तरफ। एंड द फर्स्ट क्वेश्चन टुडे वी हैव इज, इन द फॉलोइंग क्वेश्चन आउट ऑफ द फोर अल्टरनेटिव चूज द वर्ड व्हिच बेस्ट एक्सप्रेसेस द मीनिंग ऑफ द गिवन वर्ड एनजाइटी, एंड द ऑप्शंस आर ए एडवांटेज, बी एंग्स्ट, सी ब्लेसिंग, डी बिलीव, एंड द करेक्ट आंसर इज बी एंग्स्ट। Second one is, in the following question, out of the four alternatives, choose the word which is opposite in the meaning to the given word violent, and the options are A. brutal, B. crazy, C. cruel, D. calm, and the correct answer is D. calm. Coming to the third one, that is, in the following question, out of the four alternatives, choose the word which is similar in the meaning to the given word ceasefire, and the options are A. ceasefire, B. war, C. fight, D. dispute, and the correct answer is A. ceasefire. Fourth one is, the sentences given with blanks are to be filled with an appropriate word. Four alternatives are suggested for each question, and the question is, his offer came a week into center suspension dash operations with the condition that terror must end, and the options are A. 4, B. on, C. off, D. 4, and the correct answer is C. off. Coming to the fifth one, that is, the sentences given with blanks are to be filled with an appropriate word. Four alternatives are suggested for each question, and the question is, however, according to police estimates, 230 more young men picked up the gun during that time, many of them dash funerals of militants. On A, option A, on, option B, at, option C, off, option D, in, and the correct answer is option B, at. Coming to the idioms and phrases section, and the first idioms and phrases is, others fish to fry, means others matter requiring attention, and the example is, I must go now because I have other fish to fry. Second one is, to fit somebody like a glove, means to fit the wearer perfectly in size and shape, to be very suitable and accurate, and the example is, her coat fits her like a glove. Third one is, flesh and blood, means human nature with its emotion, weakness, etc. Example, flesh and blood can stand more than human nature can bear. Fourth one is, to make person's blood creep, means to frighten or horrify him. Example is, the terrorist made my blood creep.
Fifth one is to foam at the mouth means to be extremely angry. And the example is the headmaster foamed at the mouth to see Mohan teasing a girl. Coming to the writing section, आप देखेंगे terrorist attack के कारण या फिर आप बोल सकते हैं वहाँ पे बहुत सारे टेररिस्ट ऐसे एक्टिविटीज हो रहे हैं कि कश्मीर जो है एक बर्निंग लैंड बन चुका है. चाहे वो आप बोल सकते हैं पाकिस्तान की तरफ से आए, आप टेररिस्ट अटैक को भी फोकस करके अपने आंसर्स रेडी कर सकते हैं, या फिर आप जो है पाकिस्तान की तरफ से जो सीज फायर वगैरह का उल्लंघन किया जा रहा है इसको रेडी करके भी एक बर्निंग लैंड के रूप में कश्मीर जो उभर कर आ रहा है तकरीबन 2-3 सालों से. तो प्लीज़ आप अपने आंसर्स इस पर रेडी कीजिए, हमें इनबॉक्स कीजिए. अगर इस तरह के क्वेश्चन वगैरह आप प्रिपेयर करते हैं तो आपका राइटिंग स्किल भी डेवलप करते हैं. अब प्लस आपके जो हैं जैसे इंटरव्यू जीडी वगैरह में अगर आप बैठते हैं, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चंस होते हैं तो आप इजी वे में उसे आंसर दे पाते हैं. प्लीज़ इस लेक्चर के दौरान जो एडिटोरियल आपके स्क्रीन पे आते हैं उसे रीड लाउड कीजिए ताकि आप प्रोनंसिएशन और कम्युनिकेशन स्किल अच्छे होंगे. अनएम्प्लॉयड फ्री बिहार, वी हैव ज्वाइंट अनएम्प्लॉयड फ्री बिहार, ओके, बेरोजगार मुक्त बिहार अभियान से हम लोग जुड़े हैं. तकरीबन 400 से ज़्यादा कंपनीज के साथ हमारी टाई अप है और बिहार के हर एक क्षेत्र में या फिर आप बिहार के बाहर भी बोल सकते हैं हमारे यहाँ जॉब अवेलेबल है. जो लोग अपने आपके फ्रेंड्स, आप अगर सुन रहे हैं तो आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, रिलेटिव हो सकते हैं या आप खुद भी हो सकते हैं. अगर जॉब आप में सीकर्स हैं, आप जॉब को ढूंढने में प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो आप हमें जल्दी से जल्द संपर्क करें. हमारा एड्रेस और फ़ोन नंबर अवेलेबल है, शाम 3 से 5 बजे तक आप हमें संपर्क कर सकते हैं. और जिन स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम्स होती हैं, एस्पिरेंट्स को प्रॉब्लम होती हैं कि वो किस तरह से इंटरव्यू में बैठेंगे, किस तरह से बोलेंगे, तो इंटरव्यू क्लासेस भी यहाँ प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं ताकि आपको अच्छे से अच्छे जो हैं वो जॉब मिल सके, जिसके लिए आप हमें इसी नंबर पर और इसी एड्रेस पे संपर्क कर सकते हैं. हमारा एड्रेस है एवरेस्ट क्लासेस अपोजिट एन कॉलेज बोरिंग रोड पटना, एवरेस्ट क्लासेस अपोजिट एन कॉलेज बोरिंग रोड पटना. एंड यू मे आल्सो कॉल अस ऑन 7279845076, 7279845076 एंड 7004154803, 7004154803. Thank you for watching these videos. Please subscribe Everest Classes for latest update.